मैं हूं सैयद अखील आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक चलते हैं परभनी जिले की सबसे बड़ी और खास खबर के लिए परभनी जिले का लोकसभा 2024 का इलेक्शन एक ऐसा इलेक्शन रहा है जो परभनी के इतिहास में तमाम लोगों को याद रहेगा मतदाताओं को भी याद रहेगा और तमाम पॉलिटिकल पार्टियों को भी याद रहेगा इस तरह का ये इलेक्शन दो का परभनी जिला लोकसभा का इलेक्शन दो में जो हुआ है यहाँ पर मुख्य पार्टियां थी उद्धव बाला साहब ठाकरे इनकी शिवसेना उन्हीं के साथ में सा, उनका साथ देने के लिए शरद चंद्रजी पवार इनकी राष्ट्रवादी कांग्रेस और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ये इन तीनों का गठबंधन था और उन्हीं के विरोध में भारतीय जनता पार्टी शास्त्र राज्य के मुख्यमंत्री एक जी शिंदे उसी के साथ में महाराष्ट्र राज्य के उप मुख्यमंत्री अजीत दादा पवार इनकी राष्ट्रवादी कांग्रेस और साथ में भारतीय जनता पार्टी के यहाँ पर जिस तरह से उप मुख्यमंत्री देवेंद्र जी फडनवीस ये तमाम लोग मिल राज ठाकरे इनका मन से राष्ट्रीय समाज पक्ष जिनके उम्मीदवार थे थे महादेव जानकर जिनकी निशानी सिट्टी थी इनके साथ में अठवाले लेकर से आरपीआई और ये ऐसे तमाम लोगों का एक गट था अब देखना यह है कि इन तमाम गुटों में से कौन सा व्यक्ति है कौन खासदार बनते हैं परभणी के विद्यमान खासदार संजय बंडू जाधव ये तीसरी बार हैट्रिक मारते हैं या महादेव जी जानकर ये यहाँ से इलेक्टेड होते हैं परभनी ज़िले का विकास किसी भी तरह से नहीं हुआ है और परभनी ज़िले का विकास करना बहुत ज़रूरी है परभनी ज़िले के जितने भी पॉलिटिकल पार्टियों के लीडर्स हैं ये तमाम पॉलिटिकल पार्टियों के लीडर्स सिर्फ और सिर्फ खुद का विकास करने में पिछले कई सालों से मग्न हैं परभनी ज़िले के विकास ही और किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के नेता का यहाँ पर लक्ष्य नहीं है यहाँ पर पॉलिटिकल पार्टियों ने किसी भी तरह का कोई विकास नहीं किया है तमाम लोग सिर्फ और सिर्फ खुद का और खुद के परिवार का ही विकास करने के पीछे पड़े हुए हैं ये करोड़ों रुपए की प्रॉपर्टी खुद के परिवार के लिए जमा रहे हैं लेकिन यहाँ के बेरोजगार युवाओं को रोजगार मुहैया कराने की कोई स्कीम इन लोगों के पास में नहीं है महादेव जी जानकर ये पांचवी बार लोकसभा का इलेक्शन लड़ रहे हैं और परभनी से अपनी किस्मत इन्होंने आजमाई है इनकी निशानी थी इसी के साथ में आज हमारे साथ में आज तक पर जिन्होंने प्रतिक्रिया दी है वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रवक्ता कहे जाने वाले अतिकुर रहमान साहब हैं जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रवक्ता माने जाते हैं और परमणी जिले में एक अच्छी छवि के मालिक है जिन लोगों ने पिछले बार दो विधानसभा दो में किसी और पार्टी का काम किया था और इस बार भी 2024 लोकसभा में किसी और पार्टी का काम किया है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के नेताओं ने जिन पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने क्या उन पर कार्रवाई की जाएगी ऐसा सवाल भी अतिकुर रहमान इन्होंने उठाया है और आने वाले कुछ दिनों में ये यहाँ के कद्दावर नेता यहाँ के जिला अध्यक्ष परभनी के जिला अध्यक्ष भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के परभनी जिला अध्यक्ष आमदार सुरेश राव जी वरपुर इनके सामने ये मुद्दा भी रखने वाले और पत्रकार परिषद भी लेने वाले हैं ऐसा भी इन्होंने कहा है आइए जानते हैं इस वक्त किस तरह की प्रतिक्रिया लोकसभा 2024 को परभनी लोकसभा के उम्मीदवार संजय जी जाधव और महादेव जी जानकर इनके बारे में किस तरह की प्रतिक्रिया इनकी है और जनता ने किस तरह का यहाँ पर प्रतिसाद दिया है ये इलेक्शन जनता का था लोगों का था ये इलेक्शन मतदाताओं का था ना कि उम्मीदवारों का था ऐसा भी इस वक्त इन्होंने कहा है आइए जानते हैं किस तरह की प्रतिक्रिया इस वक्त इन्होंने दी है संजय पंडू जाहब ठाकरे से ताल्लुक रखते हैं इनको जिताने की कोशिश की गई है और यहाँ पर बहुत दिल से पिछले पैंतीस साल से लगातार ये काम नहीं हुआ था इस बार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के तमाम पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं ने जो काम किया है हर मतदाता तक पहुंचे हैं और इसको आप किस नजर से देखते हैं परवनी लोकसभा दोन हजार चौबीस झाले निवणुकी मधी आवणुकी सुरुवातीपास प्रचार यंत्रणे मधी आ प्रचार मार्फत शेवटी मतदान करेपर्यंत कांग्रेस के सर्व पदाधिकाऱ्यांनी पूर्ण ताकदीनं महाविकास आघाडीनं जे उमेदवार आम्हाला दिलेला होता संजय जाधव यांच्यासाठी आम्ही अहोर रात्र तळमळ करून यांना विजय करण्याचे संपूर्ण आम्ही प्रयत्न केला आता राहिली गोष्ट आत्तापर्यंत आम्ही संजय जाधव यांना मागील दोन वेळेपासून त्यांच्या विरोधात काम करत होतो प पण ज्यावेळेस पक्षश्रेष्ठीनं निर्णय घेतला की काँग्रेसला महाविकास आघाडीमध्ये जायचं आहे आणि महाविकास आघाडीमध्ये ज्या ठिकाणी ज्यांच्या ज्यांचे शिटिंग उमेदवार असतील त्यांना उमेदवारी देण्यात येईल पर्यायानं परभणी लोकसभेचे उमेदवार हे शीट शिवसेनेचे असल्या कारणाने शीट त्यांना बहाल करण्यात आली पक्षश्रेष्ठीचा निर्णय म्हणून आम्ही हे स्वीकारलं आणि पूर्ण हिरिरीने जितकं शिवसेनेच्या लोकांनी काम केलं असेल त्याच्यापेक्षा दुपटीनं काँग्रेसच्या पदाधिकाऱ्याने आपला रोल प्ले केला आणि आम्ही केलेल्या कामावर आम्हाला पूर्णपणे विश्वास आहे संजय जाधव हे चांगल्या मताधिक्यानं या ठिकाणी निवडून येतील अशी मला खात्री आहे आणि ह्याच्या पुढे आम्ही काय करणार आहोत की पक्षश्रेष्ठीनं निर्णय घेत ठीक आहे आमच्या आप आपसामध्ये जे काय मतभेद असतील असतील पक्षाच्या लेवलवर पण पक्षश्रेष्ठीने निर्णय घेतल्यावर आम्ही त्या पक्षश्रेष्ठीच्या निर्णयाला डोक्यावर घेतलं आणि इमान एतबारे संजय जाधव हो यांचं काम केलं आमच्यापैकी काहींनी आघाडीचा धर्म पार पाडला नसेल आणि आघाडीच्या धर्माच्या विरोधात काम केलं असेल अशा सर्व लोकांना काँग्रेस पक्षश्रेष्ठीने याची दखल घ्यावी या सर्वांविरोधात कडक कारवाई करावी जर पक्षश्रेष्ठी ह्यावेळेस जर सौम्य भूमिका घेत असतील तर मी स्वतः अति गोरमान पक्षनिष्ठवंतांची एक चांगली मुठ मानून पक्ष श्रेष्टीच्या निदर्शनास आणून देणार आणि या सर्व लोकांच्या विरोधात कारवाई करावीच लागणार पक्ष श्रेष्टीला तेव्हा काँग्रेसचे इमानदार कार्यकर्ते आबाजी राहतील असा मला विश्वास आहे परमनी शहर महानगरपालिकेकारण विशेष 5 साल से जो काम रुका हुआ था रस्तों का अनिवार्य काम

इनसे मुलाकात मुलाकात की और, के के और करने के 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 बाद में में ये आश्वासन दिलाया गया है कि कुछ ही दिनों आने वाले या दिन काम शुरू हो जाएगा इसको तो ये, आ, किस तरह से कांग्रेस कांग्रेस पार्टी पार्टी लिए राज उ नेतृत्व महाविकास आघाड़ी सरकार स्थापने शेवट स्वतः लक्ष घालून परभणीला जवळपास नव्वद ते शंभर कोटी रुपयाचा रस्ते विकास करण्यासाठी निधी उपलब्ध करून दिला होता त्या काळात ते निधी उपलब्ध झाला त्याची निविदा काढण्यात आली सार्वजनिक बांधकाम विभागामार्फत ह्याची सगळं सर्व, सर्व प्रक्रिया झाली होती पण दुर्दैवानं अडीच वर्षानंतर काही पक्ष फोडी शिंदे सरकार अस्तित्वात या राज्यात आला दुर्दैवानं शिंदे सरकारनं परभणीच्या विकास कामाचे निधीला अडकाटीपणा केली आणि उलट त्याच्यावर भर अशी पडली की अजित पवार राष्ट्रवादी फोडून त्यासारखा शिंदे सरकारमध्ये सामील झाले आणि अर्थमंत्री झाले आणि परभणीचा विकास ह्या लोकांनी अडकून ठेवला त्याला पूर्णपणे त्यांनी इष्टे दिलं ते इष्टे आतापर्यंत उठला का नाही उठला मला काही जास्तीची माहिती नाही पण सुरेशराव जिल्हा काँग्रेसचे सन्मान्य अध्यक्ष आणि पाचरीचे आमदार सुरेशरावजी वरपुडकर साहेब आणि परभणीचे माजी उपमहापौर भगवानरावजी वाघमारे यांनी सातत्याने पाठपुरावा करून त्याचा इष्टे कोर्टामार्फत उठवला आणि थोड्याच दिवसात हे काम सुरू होईल हे काम पूर्वीच झालं असता लोकसभेच्या निवडणुकीच्या पूर्वीच हे काम झाले असते पण शिंदे सरकारचे परभणीचा जे दुजाभाव त्याने केला आडमुटपणा केला निधी रोखून ठेवली कामाचे आदेश रोखून ठेवले ह्याच्यामुळे हे कामाला उशीर झाला आता निश्चितच महाविकास आघाडीचे सर्वच नेते याचा पाठपुरावा करून लवकरात लवकर काम सुरू करायला लावतील अशी मला खात्री आहे आम्ही केलेल्या कामावर आम्हाला विश्वास आहे की संजय जाधव महाविकास आघाडीचे उमेदवार म्हणून या ठिकाणी प्रचंड मताधिक्याने विजय होतील अशी मला ठाम विश्वास आणि खात्री आहे कारण आम्ही केलेलं काम आमची निष्ठा आमची इमानदारी हे जनतेने बघितलं आणि आमच्याकडून बघून जनतेनं ह्या वेळेस जनतेनं निर्णय पक्ष फोडाफोडी करणाऱ्याच्या विरोधात आणि जे जे काही पक्षाचे निष्ठावंत काँग्रेसचे निष्ठावंत असू द्या का शिवसेनेचे निष्ठावंत असू द्या किंवा राष्ट्रवादीचे निष्ठावंत असू द्या सर्व निष्ठावंतांना बघून जनतेने चांगल्या पद्धतीने या ठिकाणी निर्णय दिला चांगल्या पद्धतीने मतदान दिलं असा मला पूर्ण विश्वास आहे संजय जाधव हे बहुमतानं निवडून येतील अशा मला पूर्ण खात्री आहे

सगळं काही माहित आहे की गद्दार कोण पक्ष फोडणारे कोण निष्ठावंत कोण हे सर्व निष्ठावंत आम्ही सगळे एक ठिकाणी असल्यामुळे परभणीची जनतेने आमच्या निष्ठेला मान दिला परभणीचे सर्व जनतेचा आम्ही आभार या ठिकाणी व्यक्त करतो की निष्ठावंत शेवटी निष्ठावंतच असतो गद्दार नेहमी गद्दारीच करणारा असतो हे परभणीची जनता हे निष्ठावंतांना ते त्या बाजूनं त्यांनी कौल दिलं म्हणून मी सर्व परभणीकरांचे आभार व्यक्त करतो ये न्यूज खबर की हमारे पर आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्देखी ट्वेंटी के कार्यकारी संपादक के कार्यकारी संपादक सलीम खान मराठवाड़ा ब्यूरो चीफ सोहेल तांबोली ट्वेंटी फोर बाय से महाराष्ट्र के मराठवाड़ाचिफेज खान पठान परमी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मोबिन सैयद इस्माइल परभनी आज तक के परभणी शहर प्रतिनिधि शेख सद्दाम शेख निजाम

कुदरती कॉर्नर कादराबाद प्लॉट पर बनी हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा शादी एंगेजमेंट छिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल मोबाइल क्रमांक नौ सात छः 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 आठ तीन एक दो मिर्जा मेस भणी अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुफ्त लेना है तो संपर्क जरूर करें मिर्जा में परभनी घर पहुंच सेवा खाने के टिफिन के लिए जरूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक एट एट थ्री जीरो टू सिक्स सिक्स नाइन फोर सेवन क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म किंग ऑफ बेल्ट शनिवार बाजार के पास नानलपेट कॉर्नर परभणी लेडीज़ पर्स स्कूल बैग ओरिजिनल लेदर बेल्ट कमर बेल्ट वॉलेट बॉडी स्प्रे परफ्यूम और भी बहुत कुछ एक बार ज़रूर आए किंग ऑफ बिल्ड शनिवार बाजार नानलपेट पेट कॉर्नर पर भी महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम पार्वा गेट दरगाह रोड पर भणी शादी होया या जुमागी मीटिंग होया फिर कुछ और परभनी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम महबूब पार्क फंक्शन हॉल मनसब नगर जाम पार्वा गेट दरगाह रोड पर भनी बुकिंग शुरू है मोबाइल नंबर नाइन नाइन सिक्स जीरो फाइव सिक्स नाइन थ्री एट थ्री एट फोर टू वन नाइन जीरो थ्री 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 इसके साथ ही नाइन एट डबल टू एट टू नाइन जीरो थ्री फाइव महबूब अंसारी याद रहे आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाए आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें एस बी एस इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस मासूम कॉलोनी दरगाह रोड पर बनी अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें एस बी एस इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस मोबाइल नंबर पॉइंट शॉप नंबर जैसे डायमंड वर्क कलकत्ता वर्क हेदराबादी हैंडलूम वर्क जरी वर्क सिफॉन सिल्क बेंगलोर सिल्क, तान सिल्क साड़ी उसी के साथ में शालू साड़ी और भी बहुत कुछ इसके अलावा शादियों का बस्ता दुल्हन के लांचे शेरवानी टेलकट लांचा पॉपलॉन लांचा वेलवेट लांचा उसी के साथ में गार्मेंट गरारे उसी गरारे साथ ही शादियों के फोर पीस शादियों में लगने वाले बिस्तर के फोर पीस टेन पीस आफ्रीन रॉयल गोल्ड उसी के साथ में शर्टिंग शूटिंग में डेमंड ब्लैकबेरी पेटर इंग्लैंड सियाराम जैसी नामांकित कंपनियों के कपड़े मिलने का एकमात्र ठिकान फैशन क्लॉथ पॉइंट शॉप नंबर पैंतालीस जनता मार्केट डॉक्टर अंबेडकर रोड पर बनी पचास साल से आपकी सेवा में लगातार पचास साल से आपकी सेवा करते नजर आ रहे हैं फैशन क्लॉथ पॉइंट शॉप नंबर पैंतालीस जनता मार्केट डॉक्टर अंबेडकर रोड पर बनी कलीम शूज सेंटर कच्ची बाजार डॉक्टर अंबेडकर रोड पर बनी आप हमारे पास में दुल्हन के लिए जूती सैंडल उसी के साथ में यहां पर दुल्हन को लगने वाली चप्पल उसी के साथ में रमजानुल मुबारक के महीने में तीन महीने के छोटे बच्चे से लेकर नौजवान बच्चों तक और उसी के साथ में जईफ लोगों के चप्पल शूज सैंडल मिलने का एकमात्र कलीम शूज सेंटर डॉक्टर अंबेडकर रोड कच्ची बाजार पर बनी पिछले पचास साल से लगातार आपकी सेवा में हमारी तीसरी ब्रांच कलीम शूज सेंटर की तीसरी ब्रांच यहाँ पर अवेलेबल आप तमाम लोगों के लिए दुल्हन को लगने वाले सैंडल दुल्हन के लगने वाले जूतियां दुल्हन को लगने वाले आकर्षक डिजाइन और मनमोहक मनमोहक डिजाइन में आकर्षक डिजाइन और मनमोहक लुक में आप तमाम लोगों के लिए शूज सैंडल और उसी के साथ में जूतियां मिलने का एकमात्र ठिकान कलीम शूज सेंटर डॉक्टर अंबेडकर रोड पर बनी इसी के साथ में रमजानुल मुबारक के महीने में आप तमाम लोगों के ख्वाहिश के मुताबिक आप तमाम लोगों के लिए नए डिजाइन और नए वराइटी में नए लुक में आपको आपके मन को लुभाए ऐसे शूज सैंडल और चप्पल मिलने का एकमात्र ठिकान छोटे बच्चों से तीन महीने के बच्चों से लेकर यहाँ पर जयफ लोगों के पैरों के भी चप्पल शूज जूती मिलने का एकमात्र ठिकान कलीम शूज सेंटर डॉक्टर अंबेडकर रोड कच्ची बाजार पर बनी एक बार जरूर आए कलीम शूज सेंटर आपकी सेवा में पिछले पचास साल से लगातार